दो में विकसित भारत बनाने का तो उसके लिए यह आधारभूत संरचना रखने वाला यह बजट चर्चा बजट के ऊपर पूरे देश में की जा रही है बजट के ऊपर बड़ी मेहनत से काम करते हैं तो सरकार ने पहले बजट में 25 प्रतिशत से घटा दिया यह ग्यारहवा बजट है और जब वित्त मंत्री जी ने अपने भाषण में आदरणीय निर्मला जी सीताराम जी ने कहा था कि यह 21वीं सदी के दूसरे क्वार्टर का पहला महत्वपूर्ण बजट है जैसा अनिरुद्ध जी और प्रशांत जी राजू जी ने बताया कि यह व्यापक चर्चा बजट के ऊपर पूरे देश में की जा रही है क्योंकि बजट के ऊपर बड़ी मेहनत से काम करते हैं और हमने देखा एक समय देश में यह चर्चा होती थी कि क्या गुड इकोनॉमिक्स गुड पॉलिटिक्स है क्या कहीं आर्थिक विषय का राजनीतिक रूप से उसका प्रभाव भी पड़ता है लेकिन जब 2014 में आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने आर्थिक विषय को लेकर देश की प्रगति को लेकर देश के आर्थिक विकास को लेके यह मार्ग चुना तो आज हम देखते हैं कि भारत केवल भारत की अर्थव्यवस्था ही तेज गति से नहीं बढ़ रही बल्कि जो अभी यूरोपियन यूनियन और आईएमएफ जैसे वर्ल्ड के बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस भी कह रहे हैं कि भारत अपनी अर्थव्यवस्था को तेज गति से नहीं आगे ले जा रहा बल्कि विश्व की अर्थव्यवस्था को एक गति प्रदान कर रहा है और यह केवल ऐसा नहीं है कि यह बिना मेहनत के पूरा काम हुआ है यह ग्यारहवा बजट है और जब वित्त मंत्री जी ने अपने भाषण में आदरणीय निर्मला जी सीतारम जी ने कहा था कि यह 21वीं सदी के दूसरे क्वार्टर का पहला महत्वपूर्ण बजट है और प्रधानमंत्री जी ने हम सबके सामने लक्ष्य रखा है दो में विकसित भारत बनाने का तो उसके लिए यह आधारभूत संरचना रखने वाला यह बजट है और उसकी महत्वता इसीलिए बहुत बढ़ गई है इसके तीन महत्वपूर्ण आयाम है जो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा पहला तो बजट एक वर्ष का खर्च और उसका जो आय है सरकार की केंद्र सरकार की उसके बारे में कहाँ सरकार किन किन विषयों पे फोकस करते हुए खर्च करेगी उसके बारे में डिटेल से सारा उसमें पार्लियामेंट संसद के पटल पे रखा जाता है तो सरकार ने पहले बजट में 25 प्रतिशत से घटा दिया दूसरा महत्वपूर्ण पूरी अर्थव्यवस्था के लिए रहता है कि इनडायरेक्ट टैक्स जीएसटी जिस तरह का इनडायरेक्ट टैक्स का जो महत्वपूर्ण योगदान रहता है जिसके बारे में समाज और देश काफी सोचता है उसके अंदर इनडायरेक्ट टैक्स 2017 में जब लागू हुआ था उस समय इनडायरेक्ट टैक्स 28 से 30 प्रतिशत था उसको घटा के सरकार ने जीएसटी के अंतर्गत साढ़े दस परसेंट के नीचे ले आए कॉर्पोरेट टैक्स घटाया इनडायरेक्ट टैक्स 28 से 30 प्रतिशत से घटा के साढ़े दस प्रतिशत कर दिया और इंडिविजुअल टैक्स को पिछले बजट में 12 लाख तक टैक्स फ्री कर दिया था यह तो महत्वपूर्ण तरीके से टैक्स के अंदर बदलाव किया पिछले चार पांच सालों से इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत सरकार ने बहुत महत्वपूर्ण खर्चे से डेवलपमेंट किया आप सब घूमते होंगे इधर उधर जिस तरह से सड़क बनी है एक्सप्रेसवे बने हैं फ्रेट कॉरिडोर बने हैं रेल कॉरिडोर बने एयरपोर्ट्स बने हैं, हैं, ब्रिजेस बने है, मेट्रो का पूरी तरह से जिस तरह से विस्तार हुआ है तो लगभग 11 लाख ,00 करोड़ का हर साल कई वर्षों से सरकार ने केंद्र सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत खर्च किया है जिसके कारण ईज ऑफ लिविंग और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस अगर अर्थव्यवस्था के बारे में हम चिंता करते हैं तो भी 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 चाहिए, ease of living भी चाहिए, चाहिए, कम होनी की, की उसके अंतर्गत पे आगे बढ़ने का काम भी infrastructure development में किया है। उपस्थित पत्रकार वार्ता केंद्रीय प्रवक्ता गोपाल जी, पर आप सब बंधु भगनी देश आदरणीय नरेन्द्र भाई मोदी साहब अंदर માનનીય નાણા મંત્રી શ્રીમતી નિર્મલા સીતારમનજીએ નવમી વખત બજેટ જે રજૂ કર્યું છે એ સર્વવ્યાપક સર્વસ્પર્શી સર્વસ્પર્શી સર્વસમાવેશી આ બજેટ છે અને આવા સતત બજેટોને કારણે જ બે હજાર ચૌદમાં ભારતની અર્થવ્યવસ્થા અગિયારમા ક્રમે હતી જે આજે ચોથા નંબર સુધી પહોંચી છે અને આવનારા દિવસોમાં ઝડપથી એ ત્રીજા ક્રમે પહોંચવાની છે તો આ બજેટના અંદર શું શું વસ્તુઓને સમાવેશ કરેલી છે કઈ રીતે ખેડૂતોને મછવારોને મહિલાઓને દરેકને સમાવીને આ બજેટ બનતું હોય છે એની વ્યાપક રીતે નોંધ આપ સૌના માધ્યમ દ્વારા સમગ્ર ભારત વર્ષની અંદર સમગ્ર રાજ્યોમાં યોજનાઓ પૈકી બનતી હોય છે એ પૈકી ગુજરાત રાજ્યની અંદર પણ ચાર મહાનગરોની અંદર રાષ્ટ્રીય કક્ષાએથી પ્રવક્તાના સ્વરૂપે આ બજેટનું વિશ્લેષણ આપની સાથે થતું હોય છે મહાનગર ભારતીય જનતા પક્ષ અધ્યક્ષ આદરણીય શ્રી માધવભાઈ દવે અને આજે જે એક બજેટ વિશેનો કાર્યક્રમ છે વિશ્વમાં સર્વાધિક લોકપ્રિય શાસક અને અનેક ભાષા અનેક ધર્મ એવા એકસો ચાલીસ કરોડની વસ્તીવાળા ભારત દેશમાં હરમેક લોકોની વચ્ચે રહેનાર વડાપ્રધાન નરેન્દ્રભાઈ મોદી જે હર લોકોની વચ્ચે જ રહ્યા છે લોક નેતા છે લોકનાયક છે અને બજેટમાં પણ એમને સમગ્ર ભારતની એકતા અને અખંડિતતાને ધ્યાનમાં રાખીને જે બજેટમાં પ્રોવિઝન બધા કર્યા છે બજેટમાં જે આયોજનો કર્યા છે એ બજેટ અંગેની જાણકારી જનસામાન્ય સુધી પહોંચે એ માટે આજે પ્રદેશ ભારતીય જનતા પક્ષના આયોજન અનુસાર એક કાર્યક્રમ રાખ્યો છે આદરણીય ગોપાલકૃષ્ણ અગ્રવાલજી પધાર્યા છે આ તબક્કે પ્રદેશ મહામંત્રી